तुमने कभी सोचा हमें हिचकी आती ही क्यों है? इसके पीछे का क्या है राज? तो देखो फिर इसके दो रीजन होते हैं, जिसमें फर्स्ट नंबर में आता है जो पुराने लोग थे ना, वो कहते थे कि तुम्हें कोई याद कर रहा है, यानी जब तुम्हें हिचकी आ रही है तो कोई ना कोई याद कर रहा है। लेकिन ये बात समझ में नहीं आती कि हमेशा खाने टाइम ही क्यों याद करता है कोई ना कोई। एंड सेकंड नंबर में थोड़ा साइंटिफिक रीजन है, जिसमें हमारे फेफड़ों के नीचे वाला मसल यानी कि डायफ्राम डायफ्राम क्या होता है, एकदम से कांटेक्ट होता है, जिसकी वजह से हवा अंदर आ जाती है और वोकल कॉर्ड्स जो होते हैं वो बंद हो जाते हैं और निकलती है फिर वही हिक की आवाज। अब तुम बताओ तुम्हें कौन सा सबसे अच्छा रीजन लगा?